दोस्तों, एक ऐसी चिड़िया जो पिछले 9 सालों से रोजाना स्कूल में पढ़ने आती है, जानकर आपको भी यकीन नहीं होगा। दरअसल छत्तीसगढ़ के कोंडागांव जिले के एक स्कूल में ये चिड़िया सुबह हर रोज स्कूल आती है। सिर्फ इतना ही नहीं, वो बच्चों के साथ मेज पर बैठती है और जब तक स्कूल चलता है तब तक वहीं रहती है। बाकी संडे या छुट्टी के दिन बच्चों को ना देखकर वो भी स्कूल नहीं आती। इस चिड़िया को आमजन मैना के नाम से जानते हैं, वहीं स्कूल के बच्चों ने इसका नाम रामी रखा है। रामी रोज सुबह बच्चों व टीचरों से पहले स्कूल पहुंच जाती है। स्कूल में लगे हैंडपंप के पानी में नहाती है, फिर स्कूल कैंपस में लगे तिरंगे के नीचे बैठकर बच्चों के साथ प्रार्थना में शामिल होती है। बाद में उनके साथ ही क्लास में जाती है और जब टीचर पढ़ाने आते हैं तो टेबल पर बैठ जाती है, जैसे कि वो भी बच्चों के साथ मिलकर पढ़ती हो। इसलिए टीचर्स भी उसे क्लास का हिस्सा ही मानते हैं, क्योंकि पिछले 9 सालों में ऐसा कभी नहीं हुआ जब रामी बच्चों के साथ स्कूल ना आई हो। बच्चे भी उसके साथ बहुत खुश रहते हैं और इंटरवल में उसे खाना भी देते हैं। स्कूल की छुट्टी होने पर जब बच्चे चले जाते हैं तो चिड़िया भी जंगल में उड़ जाती है। दोस्तों, ऐसे और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।